ये बच्चा इस बॉक्स के अंदर छुप जाता है और जब इसको 30 साल बाद खोते हैं तो इसके अंदर से कुछ ऐसा निकला जिसे देखने से पहले। दरअसल दोस्तों ये बच्चा और उसके पापा आइस पाइस खेल रहे होते हैं, तभी इसके पापा छुप जाते हैं और ये बच्चा उसके पापा को ढूंढ लेता है। और जब इस छोटे बच्चे की छुपने की बारी होती है तभी इसके पापा गिनती बोलते हैं और ये बच्चा इस बॉक्स के अंदर छुप जाता है। और जब इस बच्चे के पापा उसे ढूंढते हैं तो उसके पापा को ये बच्चा मिल जाता है, लेकिन वो एक पेड़ का तना उसके ऊपर रख देते हैं। और जब वो बैठे होते हैं तभी उनको 30 साल बाद जब याद आता है कि उन्होंने अपने बच्चे को बॉक्स के अंदर छुपाया था, तो वो आ जाते हैं उस बॉक्स को हटाने के लिए। तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले। लड़कियों के लिए तो हर कोई लाइक करता है, लेकिन आज हमारी प्यारी माँ के लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों में छोटा बच्चा सो पहले की तरह खेलने लग जाता है।